को जीवा रास्ता तो अराउंड 20 किलोमीटर पाखापाखि फुलबाणी अतिक्रम कलापर आम आसी पहुँची जाइछु यही रास्ता रे जोटा कि यू आमको लेफ्ट जावाक पड़ो जोटा कि पकड़ाझर जलप्रपात पकड़ाझर वाटरफॉल आम यही जगार बर्तमान लेफ्ट जीवु यू अराउंड 2 to 3 किलोमीटर पड़ो बोधे आउ देखू आम जीवु से जगह को एक्सप्लोर करूँ आपण मानक देखू तो यही जगार आप लेफ्ट जावाक पड़ो तो यहीटा टोटाल जाइए बौद्ध को रास्ता बर्तमान आम जाऊँ पकड़ाझर रास्ता टिके खराब अच्छी बट बाइक जापर सेमती किसी असुविधा नहीं देखो केते प्राकृतिक सौंदर्य परिपूर्ण आमर ये जगह सर केमती लगुच आपण मानक सुशांत सर कहतु कौन लगे आप जो बाइक जर्नी आसिले एत दूर किपर आपणकर अनुभूति रहा कहतु भल लगे आम सुनी सर कदली खाऊँ बर्तमान भाई बहुत एक्साइट अच्छु कहीं ना कंधमाल जिलार गोटे भल प्राकृतिक सौंदर्य भरपूर पकड़ाझर जलप्रपात को आज आम बुलिया जाऊँ सहित धरी नहीं यहाँ सादा बाटिया वाटरफॉल इज वेरी ब्यूटीफुल सर कष्ट हो जमा कष्ट नहीं ओह्लू बहुत बढ़िया प्लेस आसतु एंजॉय करूँ देखो केते सुंदर प्राकृतिक सौंदर्य पूरा घंच जंगल मझे ये वाटरफॉल टी अवस्थित ये पूरा छोट नैरो रोडटे अच्छी आपने देखिक जावाक पड़ो फाइनाली मु आपण मान को पकड़ाझर वाटरफॉल रो व्यू को देखा जाऊँगी आपण मैंने आवाज भी शुणी पारे कि जोर से पानी पड़ुची देखु अनेक लोक मैंने जगह को बुलिया आसछंती जी सर पकड़ाझर देखला आप कौन कहवाक चाहिए यहाँ तो आमर गोटे कंधमाल पुराना झरणा वो बहुत थर आसी जिते थर आसले मत यार सौंदर्यटा बहुत आकर्षित करे समस्त कहबी यहाँ आसतु और कंधमाल सौंदर्य को उपभोग करूँ धन्यवाद।
भाई आमर अच्छा भाई होटेल ना कौन स्वादिष्ट होटेल ना हो पार रुटी हो पार भल है ओहो बर्तमान आम पहुँची जाइए स्वादिष्ट होटेल यही होटेलटा पड़ो आपण मानक फुलबाणी चारिचंद्रपुर चारिचंद्रपुर पड़ो स्वादिष्ट होटेल आउ बहुत भल आसतु होटेल खाद्यर मजा उपभोग मैंने खाई सारा पर आप जनइबू ये भाई वेटर एखाने भल सर्विस दिखाँ आप जहाँ चाहिए से आमको बहुत भल सर्विस देखते आम जहाँ चाहिए से आम पूरण कर आपको भाई अशेष अशेष धन्यवाद से सब किसी देवे